know, we all live on the East Coast, and spring plays a very important role. Vasantpanchmi also means welcoming spring. So please put your hands together and welcome Group 5, who will demonstrate this meaning. Can Culture Group 6 come on up? The stellar cold season comes in the months of December, January, February. And in the cold, kids and adults try to have fun. They play with snow with family and friends. Some things you can do is make a snowman, and make a snow angel, and so much more. Winter is also a time of celebrations. Well, there's Christmas, New Year's, Valentine's Day, and more. That sounds fun. Let's hope the rest of the winter is not too cold. I will be doing the transition. Is in around March and April. In that month, the snow starts to melt and the sun starts coming out, and also the animals start coming from the south back to where they usually hang out. Spring, but they thought about it and they said we want to show the transition. We actually missed one banner over there, but nonetheless, they actually explained it very well. So I just wanted to tell that. Thank you. My name is Jay Gurudev. We all know about the scientific effect of Gayatri Mantra. Now Culture Group 6 will present the significance of Gayatri Mantra by some well-known personalities. Let's listen to what great people are saying about Gayatri Mantra and its effect on human life and our surroundings. Thank you. And would Hindi Group 6 be able to come up and line up the fillers? We are presenting GGKLI Culture Group 6. We are going to start with the significance of Gayatri Mantra, and first we will chant Gayatri Mantra. Om Bhuvah Bhuvah Swaha Tat Savitur Vaneliyam Bhargo Devasya Dhimahi Tiyo Yama Prachodaya. It is the Gayatri Mantra which has awakened India, and which is so simple as can be chanted in one breath. There can be no scope for any logical discussion, difference of opinion, or any dispute in the study of this holy mantra. Mahatma Gandhi. Constant chanting of Gayatri Mantra is very useful in healing the disease and elevating the soul. Gayatri Japa is practiced with a steady mind, and pure heart is capable of removing obstacles and calamities during bad times.
Oh. Swami Vivekananda. Only that thing should be asked for from a king which befits his dignity. The only thing fit to pray from God is wisdom. God grants wisdom only to those with whom he is pleased. Wisdom makes a man go on the right path. Man gets all sort of happiness by sadhganas. Gayatri mantra is a mantra for wisdom, and hence it is called the crown of all mantra. Gayatri is the mother of Vedas. It destroys sins, and there is no other greater purifying mantra than Gayatri on this earth and as well as in the heavens. Just as there is no better place of pilgrimage than Ganga, there is no mantra superior to Gayatri mantra. The one who masters Gayatri becomes master of all knowledge. A dweej who is not, devoted to Gayatri is like a shudra. He who does not know Gayatri gets deprived of Brahmantra and becomes sinful. Jagat Guru Sanchari. It is beyond human competence to describe the glory of Gayatri. Nothing is more important in the world than to obtain spiritual wisdom, which is inspired by Gayatri Sana. Gayatri is the primordial mantra. Its Sana destroys sins and promotes virtues. Ravana Maharishi. Of all the masteries, the mastery of mantra is extremely powerful. Marvelous results are achieved by the power of mantras. Gayatri is such a mantra which bestows both material as well as spiritual benefits. Of the Samaveda hymns, I am but Sama. Among the mantras, I am Gayatri. Among the months, I am the harvest month of fall. And among the seasons, I am spring. Lord Krishna, Bhagavad Gita, chapter 10, verse 35. Jai Gurudev. Thank you, Pranamian, for providing this again opportunity for presenting this. Thank you, guys. My name is Viraj, and my name is Sanjay, and we're going to be doing chess trivia. Okay. Who here knows how to play chess? That's very good. Chess is a game that can boost your IQ and make you smarter. There has been many studies done on that. It's true. Alright, here's some trivia to boost your knowledge on chess. How many squares are on a chessboard? Sixty-four, that is correct. In what country was chess invented? Green shirt over there. France? No. Anyone else? In India. That's correct. Okay, how many pieces are on the board at the start of the game? It's actually 32, if you include both sides. Okay. In how many moves can you get a checkmate? What's the minimum? Over there? Yeah. Two. Yeah, that's correct. Alright, who's the number one chess player in the world right now? This guy is so good that he can play 6 games at one time without looking, blindfolded. So he keeps track of every single game. So there's 6 boards laid out, and he's playing, he's turned around in a chair, blindfold on, and he says the move that he wants to do. And he still beat all of them. He's a genius. Anyone? Who's the number one chess player? Magnus Carlsen. That is correct. And the final question, when chess was invented in India, what was its original name? Hard one. Yeah.
War? No. Anybody else? Chopard? Oh, no. Shatranj. Just a name. Oh, no. Shatranj? Yeah, that's correct. Yes, it was called Chaturanga or Shatranj. Alright. So originally when chess was invented, after the Persians took it, the Persians came to India, they learned the game of chess and they took it to Persia. And there, they played it with four players. Four players. Everyone would sit on one side of the board and there would be four armies on the board. All right, thank you. I want to say I hope everyone's enjoyed the event so far, and I want to say how proud everyone should be, the parents, the students, the volunteers, of how the outcome has been. So I'm more than ecstatic to present the next act. It is a play by our own GGKLI teachers. So if I can ask all the GGKLI teachers to come up and everyone give them a warm welcome. Which is named as Yug Yug Se Hum Khoj Rahe Hain. एक भक्त भगवान की पूजा भक्ति भावना पूर्वक कर रहा है। जल, गंध, अक्षर, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य आदि अर्पित करता है, आरती करता है और पूजा करके चटाई पर सो जाता है। फिर एक आकाशवाणी होती है। आकाशवाणी सुनाई नहीं पड़ रही है। भगवान आप मेरे घर आएंगे, भगवान मेरे घर आएंगे, वाह भगवान मेरे घर आएंगे। युग युग से हम खोज रहे हैं सुरपुर के भगवान को, किंतु न खोजा अब तक हमने धरती के इंसान को। पूजा की शानदार वेदी बनी हुई है, भगवान के चित्र के सम्मुख दीपक, कलश, फल, नैवेद्य, वस्त्र आदि सजा हुआ है। भक्त खड़ा होकर आरती कर रहा है। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। एक आदमी दरवाजे पर आवाज देता है, उसके कपड़े फटे हुए हैं और आवाज में कमजोरी है। बाबूजी, बाबूजी,
मैं बहुत दिन से भूखा हूँ बाबूजी। आज तक कभी मैंने भीख नहीं मांगी, परंतु इतना भूखा हूँ मुझे भीख मजबूरन मांगनी पड़ रही है। कुछ खाने के लिए देंगे आप बाबूजी? हे, कौन हो तुम, कहाँ से आ गए? मेरे पास यहाँ पे कुछ नहीं है तुम्हें देने के लिए। मैं यहाँ भगवान का इंतजार कर रहा हूँ। पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग आ जाते हैं भीख मांगने। के साथ वहां से निकल जाता है, भक्त फिर ध्यान करने में लग जाता है। भगवान कहाँ हो? भगवान दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो? मैं कब से आपको इंतजार कर रहा हूं भगवान। चर्चा ब्रह्म ज्ञान की करते, किंतु पाप से तनिक न डरते। राम नाम जपते हैं दुख में, साथी हैं रावण में सुख में। लकड़ी पूजी लोहा पूजा, पूजा है पाषाण को। किंतु न पूजा अब तक हमने धरती के इंसान को। भगवान कहाँ हो भगवान? अब एक आदमी कराता हुआ प्रवेश करता है, खांस भी रहा है, बुखार से कांप भी रहा है। नमस्कार यजमान, हमें आपके घर में आज रहने को जगह दे दीजिए। हम बीमार हो गए हैं और बड़ी लंबी यात्रा में थक गए। भगवान आपका भला। अरे कौन हो भाई, बीमार हो तो कहीं और जाओ। मैं यहाँ पर भगवान के इंतजार कर रहा हूँ। मैंने सारा आंगन पवित्र किया है और तुम यहाँ आकर बीमारी फैला रहे हो। चले जाओ यहाँ से, यहाँ पर कोई जगह नहीं है। बहुत बीमार है, हम कहीं कोने में पड़े रहे। अरे कह दिया ना, चले जाओ यहाँ से, यहाँ पर कोई नहीं। मैं भगवान का इंतजार कर रहा हूँ, यहाँ से चले जाओ। खोजे मंदिर मस्जिद गिरजे, अनगिनत परमेश्वर सिरजे। किंतु कभी ईमान न खोजा, कभी खेत खलिहान न खोजा। दुनिया के मेले में देखा नित नए सामनां को, किंतु न पाया अब तक हमने धरती के इंसान को। अब रात हो गई है, भक्त बार बार दरवाजे की तरफ देख रहा है। भगवान कब आओगे? मैं कब से आपका इंतजार कर रहा हूँ। तभी बाहर आहट होती है, कुछ आवाजें आती हैं। अरे कोई है भैया? कौन है भाई? राम राम भैया, तकलीफ के लिए क्षमा चाहता हूँ। इस सर्दी में मैं रास्ता भटक गया था, दीनागढ़ जा रहा हूँ। मुझे बहुत जरूरी पहुँचना है वहाँ आज रात को। कृपया करके मुझे बता देंगे कि कैसे जाना है? 2 मिनट लगेंगे प्लीज। अरे मैं ही मिला था तुम्हें रास्ता ढूंढने के लिए। मैं यहाँ पे रास्ता बताने के लिए बैठा हूँ। मैं यहाँ भगवान का इंतजार कर रहा हूँ। 2 मिनट लगेंगे आपको वहां से उठकर यहाँ पे आना। देखो भाई जाओ, मेरे पास टाइम नहीं है। मैं भगवान का इंतजार कर रहा हूँ। रास्ता पूछना है किसी, जाके और को किसी को पूछो। पता नहीं कहाँ कहाँ से चले आते हैं। और इस तरह से अजनबी चला जाता है। खोजा हमने जिसे भजन में, छिपा रहा वो क्रंदन में। हमने निषिद्ध धर्म बखाया, लेकिन कर्म नहीं पहचाना। पैसा पाया प्रतिभा पाई, पाया है विज्ञान को। किंतु न पाया अब तक हमने धरती के इंसान को। भक्त उदास होकर लंबी लंबी सांसें ले रहा है, कभी दरवाजे की तरफ देख रहा है,
कभी पूजा की चौकी की तरफ देख रहा है। कह भी रहा है भगवान नहीं आए तुम। भगवान की चौकी तरफ सिर रखकर जमीन पर फिर सो जाता है भक्त, और उसके बाद आकाशवाणी होती है। भक्त मैं आया था, मैं एक बार नहीं तीन बार आया था। भूखे बीमार और रास्ता भटके हुए इंसान के रूप में मैं ही था। अब मैं तब आऊंगा जब तुम मुझे इन रूपों में भी पहचानना सीख जाओगे। उसे भूल होगी भगवान। गायत्री मंत्र हमारे साथ, आप लोग सब सीधे बैठ जाइए। आज हम लोगों ने वसंत पंचमी का कार्यक्रम संपन्न करने जा रहे हैं। आज बहुत खुशी का दिन है। मेरे गुरु का आध्यात्मिक जन्मदिन है, और आप बच्चे लोग ने, टीचर्सों ने बहुत सारा परिश्रम करके एक से बढ़िया एक आइटम यहाँ पर रजू कर प्रस्तुत की है। बस ऐसे ही आगे आप लोग इस गायत्री ज्ञान केंद्र को आगे बढ़ाते रहे। और दूसरा तो आज मुझे जो लाइफ का एक्सटेंशन मिला है, आज मैं यहाँ पर नहीं हो सकता, लेकिन मेरे गुरुदेव की कृपा से आज मैं यहाँ पर वापस आया हूँ। तो उनकी जो आध्यात्मिक जन्मदिन है उसको हम कैसे भुला सकते हैं। तो गुरुदेव के बारे में आपको दो तीन चीज मैं बता देता हूँ कि उनके जन्म का उद्देश्य क्या था और क्यों आए थे इस धरती पे। जैसे आप देख लिया कि उनके अगले तीन मुख्य जन्म थे। एक थे संत कबीर, समर्थ रामदास शिवाजी के गुरु, और रामकृष्ण परमहंस जो हमारे स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। ये तीन उनके मुख्य जन्म थे। उनका जन्म 1911 में हुआ था। 1926 में जब 15 साल के थे तब उनके सामने उनके गुरु, ये तीन लाइफ के जो गुरु थे, करीब 600-700 साल के उम्र से ज़्यादा, और उसकी उम्र किसी को पता नहीं है, लेकिन सर्वेश्वरानंद जी जो हिमालय वासी है, उनके रूप में जब वो 15 साल के थे उनके सामने प्रकट हुए दीपक से, और उनको ये सारी बातें बताई कि बेटा राम तेरा जन्म एक खास उद्देश्य के लिए हुआ है, और उस उद्देश्य को तेरे को परिपूर्ण करना है। और कहा कि तुझे 24 लाख के 24 महापुरुष शरण करने हैं गायत्री मंत्र के। छोटा सा बच्चा 15 साल का, और वो भी जव की रोटी और छास यही तेरा आहार रहेगा, नो नमक कुछ नहीं। और आप सोचिए कि 15 साल का बच्चे को आप कहो कि दिन की 70 माला करनी है 70 गायत्री मंत्र की, करीब 7-8 घंटा लगता है।
वो करनी है और साथ में एक खुराक लेनी था, वो भी गाय के जौ खिलाने और उसके जो काऊ डंग होती है उसमें से जो जौ निकलते हैं उसको धो के उसकी जो भी रोटी बनती थी उसको, और वो गाय का स्पेशल गाय थी वहाँ पे उनके घर एक ब्लैक गाय थी, तो उसका जो दूध निकलता उसमें से छाछ बनती थी वो उसका खुराक था। तो ये तुम्हें 24 लाख के 24 महापुरुष चर्च करने हैं, और आज जो अखंड दीपक मैं देता हूँ अगली, उसको अखंड दीपक के रूप में तुम्हें जलाना होगा। तो वो अखंड दीपक आज भी 26 1926 से आज भी वहाँ पे शांति में जल रहा है और सबको प्रेरणा दे रहा है। उसके सामने 24 घंटे मंत्र जाप वहाँ की देव कन्या लोग कर रहे हैं उसके सामने। उसके बाद उन्होंने कहा कि तुम्हें साहित्य लिखना है, अपने जितने भी आर्ट साहित्य है उसको तुम्हें वापस लाना है। तो आर्ट साहित्य में 4 वेद है, 108 उपनिषद है, 18 पुराण है, 6 दर्शन है, और ऐसे करके कम से कम उनके वजन से भी ज़्यादा साहित्य उन्होंने लिख दिया। जो व्यास मुनि ने सारा साहित्य लिखा था वो साहित्य उन्होंने लिख दिया। और एक उसमें अजय भी थी कि जो 108 उपनिषद है वो कहीं मिलते नहीं थे, मीन्स कि जो उसकी जो ओरिजिनल कॉपी थी वो मिलती नहीं थी। और उन्होंने अपने शिष्यों को सब जगह भेजा, कश्मीर की लाइब्रेरी में, बनारस की, कलकत्ता, काशी, सब जगह भेजे, लेकिन उनको ओरिजिनल कॉपी 3-4 उपनिषद की नहीं मिली। तभी गुरुदेव ने अंत में कहा, यहाँ पेपर रख दो, रात को सोते पहले, और पेन रख दो यहाँ पे, और कल तुम सुबह लेके जाओ। तो वो उपनिषद उन्होंने जो उनका शिष्य था वो सुबह उठा तो सब सारे लिखे हुए वहाँ पड़े थे, इतने घंटे में उसने लिख दिए थे। तो ये जो है सारे साहित्य 3200 बुक्स में जो आप हम लोग हर टाइम बोलते रहते हैं वो कोई एक सामान्य आदमी ने नहीं लिखा है, एक देवी शक्ति ने उसके लिखा हुआ है। आज तो आप उसके एक एक अक्षर भी पढ़ेंगे ना तुम्हारे दिमाग में तुम्हारे अंतकरण में नीसी इफेक्ट गिरा देंगे कि आप सोचने लगे कि ये मेरे लिए लिखा हुआ है। आज मैं एक पढ़ रहा था एक आर्टिकल उनका, और उसमें लिखे हैं खंड ज्योति के बारे में कि वो आर्टिकल मेरे को बराबर सूट हो रहा है, कि उसमें जो आप अपनी सेवा में इतने लीन हो जा रहे कि आपको अर्ध ग्रंथ का कोई पता नहीं चला और आप उसके बारे में सोचना भी बंद कर दोगे। तो उस हिसाब से अभी तो एक ही लाइन पर इतना जितना टाइम एक्सटेंशन मिला है मुझे, तो बस उनके जो कार्य है उसको कैसे आगे बढ़ाए, कैसे ज़्यादा काम कर अंतिम श्वास तक, बस यही सोच रहा हूँ। उन्होंने 4 बार हिमालय की यात्रा की थी, 1928, 1944-45, 1965 और 1971, 4 बार की थी। एक एक साल की साधना वहाँ पे की भगीरथी शिला पे हिमालय में, और एक एक साल में उन्होंने जो साहित्य आर्ट साहित्य वहाँ लिख दिया और तपस्या लगे बहुत सारी। और उसके बाद गुरुदेव ने उनके जो गुरुदेव थे गुरु सर्वेश्वरानंद जी, उन्होंने एक विजिट में अपना हिमालय में जो अपने ऋषि हैं, बोलते अपने 7 ऋषि हैं, ऐसा तो 24 ऋषि हैं मेन, वो 24 ऋषि के उन्होंने दर्शन करवाए वहाँ पर कि बेटा ये सब अपने जो पुराने जो ऋषि जो कितने हजारों साल से हम सुनने आ रहे, वशिष्ठ, विश्वामित्र, अत्रि, जमदग्नि, चरक, अपना कितना यहाँ के वर्ग, सब जो ऋषि है वो ऋषि वहाँ पे उनको दर्शन दिए और हर एक कार्य उसको दिया।
याज्ञवल्क ने बोला मेरा यज्ञ का प्रचार करना, विश्वामित्र ने कहा मेरा गायत्री का प्रचार करना, देन अपना वो योग के लिखने वाले चरक तो अपना पतंजलि, वो पतंजलि ने बोला आप योग का प्रचार कर देंगे। तो सारी जो 24 ईस्वी ने जो भी अपनी जवाबदारी दी है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो सारी एक्टिविटी गाय अपना शांति कुंज और देव संस्कृति विश्वविद्यालय में चल रही है। तो उनका उद्देश्य क्या था आने का, उन्होंने 1958 में 1008 कुंडी यज्ञ किया था, 1958 आप सोचे टाइम पे करीब 6 साल का होगा, तो वो टाइम पे 1008 कुंडी यज्ञ करके वहाँ लाखों लोग आए थे, खिसे में एक पैनी भी नहीं थी उनके खिसे में, और ये यज्ञ इतना सबको 5-6 दिन खाना रहने की सारी सगवड़ वो कैसे बन पाई वो तो भगवान ही जाने। नॉट ओनली दैट, 1 लाख लोगों को पत्र मिला उसके यज्ञ के पहले, 1 लाख। वो टाइम में तो कुछ डिक्शनरी भी अपना वो डायरेक्टरी भी नहीं थी फोन की, किसी के पास फोन भी नहीं था उस टाइम पर, तो वो 1 लाख लोगों को पत्र मिला कि आपको एक अनुष्ठान करना है और उसके बाद आपको ये यज्ञ में आना है। तो सारे लोग आए थे और उसका एक एग्जाम्पल हमारे एक परिजन थे यहाँ पे जो अभी तो नहीं रहे, उसको भी एक पत्र ऐसा आया हुआ था, वो बोलता है मेरे को तो मालूम ही नहीं गुरुदेव कौन थे, लेकिन आया था। तो ऐसी चमत्कार की बात नहीं करता हूँ, लेकिन जो उनका उद्देश्य था युग निर्माण का, हम बोलते हैं ना कि कलयुग अभी समाप्त होने जा रहा है और नया युग आ रहा है, नया युग आ रहा है, और वो कैसे आएगा उसकी सारी योजना, सारा प्लानिंग उन्होंने बाद में बताया कि कैसे वो युग निर्माण होगा। युग निर्माण कैसे होगा, व्यक्ति के निर्माण से, व्यक्ति से क्या परिवार का निर्माण होगा और परिवार के निर्माण के साथ समाज का निर्माण होगा। सो ये सारी, और कैसे आज की परिस्थितियाँ कैसी है, आज की परिस्थितियाँ ऐसी है कि सब लोगों के जो दिमाग है वो इतना, उनके विचार इतने गिरे हुए हैं कि अपने लिए अपने सिवा किसी का सोचते नहीं, शायद पुत्र हो पति हो कुछ भी हो लेकिन वो किसी को सोचते नहीं। तो वो बोलते हैं कि उसका एक ही उपाय है चेंज लाने का, कि वो है उनके विचारों को बदलने का। तो आप अभी समझ गए होंगे कि ये 3200 गुच्छियों लेके उससे पढ़ने से सब लोगों के विचार को परिवर्तन होना ही है। और दूसरे उन्होंने बताया 1990 में तो उन्होंने दे छोड़ दिया, और 1919 में उन्होंने बताया कि मैं अभी 12 साल सूक्ष्म रूप में रहूँगा और उसके बाद पूरा सेंचुरी, नेक्स्ट सेंचुरी आई विल बी इन द कारण शरीर में रहूँगा, और कारण शरीर इसीलिए रहूँगा कि उस कारण शरीर जो अपना अंतरात्मा से संबंधित है उस अंतरात्मा में सबको मैं प्रेरणा दूंगा कि भाई जो जागृत आत्मा है थोड़ा सा भी उनके जीवन में कुछ आध्यात्मिक है, जो जो भजन पूजन करते हैं उनकी अंतरात्मा में मैं घुस कर जबरदस्ती से उनको प्रेरणा दे के उनको चेंज करवाऊंगा, और उस चेंज के वजह से ऐसे दूसरे आदमी को भी चेंज करते चले जाएंगे। और बोलते हैं कि 21वीं सदी में ऐसे डिवाइन आत्मा आए सारे जगत में, पूरा वर्ल्ड में जन्म लेंगे, और ये सारा सब कार्य भगवान का, तो बोलते हैं योजना मेरी नहीं है, मैं तो खाली मैसेज देने आपको आया हूँ, लेकिन ये भगवान की योजना है और भगवान उसको पूर्ण करके ही रहेंगे, कैसे भी करके वो समय बदलेगा और नया युग आएगा। इसलिए बोलते ना हम बदलेंगे, हम सुधरेंगे, युग सुधरेगा। सो पहले हाँ, पहले जिस किसी को बदलने के लिए पहले अपने खुद को बदलना पड़ेगा, और यही तो वजह से ये गायत्री ज्ञान केंद्र की स्थापना की है कि हमारे बच्चे लोग में ऐसे संस्कार हम दिए
दे जिससे वो यू नो अपना जीवन को सफल बनाए और साथ में साथ में वो इतने महान बने तो उनको भी देख के दूसरे लोग को भी प्रेरणा मिले। तो ये पूरा योजना भगवान की है, गुरुदेव बोलते हैं, और हमारी जो ऋषि सत्ता हिमालय में है उसका प्रोटेक्शन है। और जो काम करना है वो हमें करना है, लाइक फिजिकल वर्ल्ड में वो बोलते हैं कि सूक्ष्म जगत में तो बदलाव हो चुका है, नया युग आ चुका है सूक्ष्म जगत। आपको पता होगा कि जो भी यहाँ बनता है पृथ्वी पर, जो भी घटना बनती है उसका सूक्ष्म जगत में पहले उसका बन चुका होता है, इसलिए तो ऋषि लोग फ्यूचर का भी बात कर सकते हैं, करेक्ट, कि अपनी दृष्टि से कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो ये बोलता है कि सूक्ष्म जगत में नया युग ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन उसको फिजिकल वर्ल्ड में लाने के लिए हम लोगों को सबको तैयार होना पड़ेगा। और ये सब आप देखिए कि आप सब डिवाइन आत्मा है, डिवाइन आत्मा आप लोग हैं, और आपके अंदर ये जो जो आपके अंदर जो जो प्रेरणा मिलती है आपको, वही आप समझ लीजिए कि भगवान हमसे कुछ काम करवाना चाहते हैं। गुरुदेव बोलते हैं कि आप अपना स्वार्थ छोड़ दो और इस योजना में भगवान का साथ दो, किसी भी रूप में। आपके पास धन हो तो धन से करो, आपके पास ज्ञान हो तो ज्ञान दो किसी को, आपके पास जो भी हो आपका समय दो, और इसी तरह अपना जो भी सहायता भगवान को कर सकते वो कर दो। बस यही तो उनका रीजन है। वो बोलते हैं कि मास कॉन्शियसनेस को पूरा चेंज हो जाएगा 21वीं सदी में। आप इमीडिएट रिजल्ट के लिए मत देखना कि इमीडिएट क्यों नहीं हो रहा है, इतनी सारी खराबी है बात, लेकिन क्यों नहीं, लेकिन 21वीं सदी में आगे जाते और ये चीज़ हमारे बच्चे लोग देखेंगे, हम तो नहीं देख पाएंगे लेकिन उन लोग को देखेंगे। जय गुरुदेव। ॐ द्यो शांति अंतरिक्षं शांति पृथ्वी शांति आप शांति औषधय शांति वनस्पतय शांतिर्विश्वे देवा शांति ब्रह्म शांति सर्वं शांति शांतिरेव शांति सामा शांतिरेधि। ॐ शांति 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 सर्वारिष्टः शांतिर्भवतु। हम बदलेंगे युग बदलेगा, हम बदलेंगे युग बदलेगा, विचार क्रांति अभियान सफल हो, सफल हो, सफल हो। थैंक यू सो मच। Here, but she had, you know, done a great work. So let's give her a delicious round here. Round of applause for her. And Shivaji, she did an amazing job today, coordinating everything. Priyanka, I really want to thank you. She's been coordinating with all the older students and really sending them detailed emails. And I think a big part of going smooth is because of her help. She's still coming and helping me, so I'm so grateful. And last but not least, our children and all the teachers who worked so hard. So thank you, teachers. And then, let me try to enjoy just for the pictures. Thank you so much.